जिसमें से आप सारे लापता हो गए। इसमें जो कंफर्म डेथ्स हैं उसमें मेरा भाई फाद इस्लाम और जो साद के भाई हैं, और साद की मिसेज मारूफ प्रोफेसर हैं असलम महमूद मलिक साहब, मेरे उस्ताद हैं बहावलपुर में, गायनी के प्रोफेसर हैं। उनकी साहबजादी मिशल जो कि खुद डॉक्टर हैं, कंसल्टेंट बन रही थी, उनकी कंफर्म डेथ है। इनका बच्चा बेटा छोटा हादी, उसकी कोई न्यूज नहीं है कि वो कहां गया कहां नहीं गया और नहीं पता लग रहा। इनकी बहनें बाहर से आई हुई थी एंड देवर ये उनके साथ गए हुए थे कहीं सकरदू साइड पर। यहां पता था हमें शायद इस्लाम में कि शायद सवात वगैरह फिरने गए हैं। और जो कंफर्म न्यूज है अभी तक, मिशल की बॉडी मिली है और फाहद की बॉडी मिली है और इनके वालिद साहब की बॉडी मिली है। अगर मैं आपको इनके वाकयात बताना शुरू करूं, द वे दे हेल्प मी नो वन एल्स कुड, द वे दिस गाय साद हेल्प मी इन माई लाइफ। और ये जख्मी है इस टाइम, और ये वाकया बाबू सर में हुआ है, वहां बर्फानी तोता गिरा है और बहुत सारे लोग वहां मिसिंग हैं, जिसमें इनकी पूरी फैमिली चली गई। रोड में वैली पे अचानक से लाभ